ਦਾ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦਾ ਰੁਖ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਹੋ ਜਿੱਥੇ ਸੀਐਮ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਲਾਈਵ ਆ ਰਹੇ ਨੇ? ਮੇਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਮਿੱਟੀ ਦੇ ਜੰਮੇ ਨੌਜਵਾਨ ਮੁੰਡੇ ਕੁੜੀਆਂ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕ ਦਿੰਦਾ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈ ਦਿੰਦਾ। ਤਿਉਹਾਰਾਂ ਦਾ ਸੀਜ਼ਨ ਹੈ, ਚੰਗੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਆਉਣ ਤਾਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਖੇੜੇ ਵੱਧ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਦੁੱਗਣੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਸਿਆਣੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਵੰਡਣ ਨਾਲ ਦੁੱਗਣੀਆਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਦੁੱਖ ਵੰਡਣ ਨਾਲ ਅੱਧੇ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਨੂੰ ਦੁੱਗਣੇ ਕਰਨ ਆਏ ਹਾਂ ਇੱਥੇ। ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਨਤ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ। ਪੇਪਰ ਕੋਈ ਸੌਖੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਕੋਈ ਵੀ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕਿਸਮ ਦਾ ਇਗਜ਼ਾਮ ਸੌਖਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਮੇਰੇ ਮੰਚ 'ਤੇ, ਮੇਰੇ ਕੈਬਨਿਟ ਦੇ ਸਾਥੀ, ਮਾਣਯੋਗ ਫਾਈਨਾਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਹਰਪਾਲ ਚੀਮਾ ਜੀ, ਮਾਣਯੋਗ ਰੈਵੀਨਿਊ ਮਿਨਿਸਟਰ ਬ੍ਰਹਮ ਸ਼ੰਕਰ ਜਿੰਪਾ ਜੀ, ਖੇਤੀਬਾੜੀ ਮੰਤਰੀ ਗੁਰਮੀਤ ਖੋਡੀਆਂ ਸਾਹਿਬ, ਸਿਹਤ ਮੰਤਰੀ ਡਾਕਟਰ ਬਲਬੀਰ ਜੀ, ਔਰ ਮੇਰੇ ਅਫਸਰਾਂ ਦੀ ਟੀਮ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਡਿਸੀਜ਼ਨ ਮੇਕਿੰਗ ਟੀਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੈਕਟਰੀ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਗੁਰਕੀਰਤ ਜੀ, ਥਿੰਨ ਸਾਹਿਬ, ਫਾਈਨਾਂਸ ਸੈਕਟਰੀ ਸਾਹਿਬ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਬੀਪੀ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬੈਠੇ, ਵਰਨ ਐਕਸਾਈਜ਼ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਦੇਖਦੇ ਨੇ, ਕੁਮਾਰ ਅਮਿਤ ਬੈਠੇ, ਮੈਂ ਸਾਰੇ, ਸਾਡੀ ਟੀਮ ਹੈ। ਔਰ ਟੀਮ ਜਦੋਂ ਖੇਡਦੀ ਹੈ ਨਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਜਿੱਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਪਲੇਅਰ ਜਾਂ ਦੋ ਪਲੇਅਰ ਚੰਗੇ ਖੇਡ ਜਾਣ, ਬਾਕੀ ਟੀਮ ਸਾਥ ਨਾ ਦੇਵੇ, ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਬਣਦੀ। ਜਦੋਂ ਟੀਮ ਖੇਡਦੀ ਹੈ ਨਾ ਫਿਰ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਇੰਗਲੈਂਡ ਨੂੰ ਹਰਾ ਦਿੰਦਾ। ਟੀਮ ਖੇਡਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕ੍ਰਿਕਟ ਦੀ ਕਾਢ ਕੱਢੀ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹਰਾਇਆ ਜਿਹੜੇ ਸਭ ਤੋਂ ਲੇਟ ਕ੍ਰਿਕਟ ਖੇਡਣ ਲੱਗੇ ਨੇ। ਕੁਦਰਤ ਹੈ। ਸੋ ਟੀਮ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਅੱਜ ਸਾਡੀ ਟੀਮ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੀ ਟੀਮ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣਨ ਲੱਗੇ ਹੋ। ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਮ ਹਿਸਟਰੀ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਜਾਊਗਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਪੰਜਾਬ ਪੱਟੜੀ 'ਤੇ ਚੜ੍ਹਨ ਲੱਗਿਆ ਸੀ ਉਦੋਂ ਕੌਣ ਕੌਣ ਸੀਗੇ ਇਸ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਪੱਟੜੀ 'ਤੇ ਚੜ੍ਹਾਉਣ ਵਾਸਤੇ। ਉਹਦੇ 'ਚ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਮ ਜ਼ਰੂਰ ਆਊਗਾ ਕਿ ਇਹ ਵੀ ਸੀ ਵਿੱਚ। ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈਆਂ, ਮੁਬਾਰਕਾਂ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਨਮਸਕਾਰ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਇੱਕ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕਰੂੰਗਾ। ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਮਿਹਨਤ ਤੁਹਾਡੀ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਾਵਤ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਲੜਦੀਆਂ ਫੌਜਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨਾ ਜਰਨੈਲ ਦਾ। ਮਿਹਨਤ ਤੁਸੀਂ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਸਵੇਰੇ 4 ਵਜੇ ਵੀ ਉੱਠੇ ਹੋਵੋਗੇ ਅਲਾਰਮ ਲਾ ਕੇ, ਬਿਜਲੀ ਘਰ ਦੇ ਕੰਮ ਵੀ ਕਰਨੇ ਪਏ ਹੋਣਗੇ, ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਖੇਤ ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਸਕੂਟਰ ਦੀ ਡਿੱਗੀ 'ਚ ਕਿਤਾਬ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਗਿਆ ਹੋਊਗਾ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਮੌਕਾ ਮਿਲ ਗਿਆ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਪੜ੍ਹ ਲੂੰਗਾ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਉਹ ਮਿਹਨਤ ਦਾ ਨਤੀਜਾ ਆ ਗਿਆ। ਸਭ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਉਦੋਂ ਹੁੰਦਾ ਜਦੋਂ ਨਤੀਜਾ ਆ ਜਾਵੇ ਅਤੇ ਨਤੀਜੇ ਮੁਤਾਬਕ ਅਹੁਦਾ ਮਿਲ ਜਾਵੇ। ਸਭ ਤੋਂ ਦੁੱਖ ਉਦੋਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਰਹਿ ਗਏ, ਅੱਖਾਂ ਗਾਲਦੇ ਰਹਿ ਗਏ ਅਤੇ ਕੋਈ ਪੈਸੇ ਵਾਲਾ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਜਾਂ MLA ਨੂੰ, ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਦੇ ਕੇ ਨੌਕਰੀ ਆਪ ਲੈ ਗਿਆ, ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਚੱਲਦੀ ਸੀ ਸਰਕਾਰੇ ਦੁਆਰੇ ਉਹ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਲਵਾ ਕੇ ਲੈ ਗਿਆ, ਫਿਰ ਉਹ ਦੁੱਖ ਵੱਧ ਜਾਂਦਾ ਯਾਰ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਅੱਖਾਂ ਕਿਉਂ ਗਾਲੀਆਂ ਫਿਰ। ਸੋ ਮੈਨੂੰ ਅੱਜ 583 ਨੇ, 596 ਸੀਗੇ, ਪਰ 13 ਜਿਹੜੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਨੇ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਲੀਗਲ ਇੱਕ ਹਰਡਲ ਆ ਗਿਆ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਸੀਂ ਉਹ ਕਲੀਅਰ ਕਰਾਂਗੇ, ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਲੀਅਰ ਆਪ ਕਰਾਂਗੇ, ਅਸੀਂ ਲੜਾਂਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ। ਜਦੋਂ ਹੀ ਮਾਨਯੋਗ ਹਾਈਕੋਰਟ 'ਚੋਂ 13 ਦਾ ਵੀ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਗਿਆ ਤਾਂ ਉਹ 13 ਨੂੰ ਵੀ ਦੇ ਦਾਂਗੇ, ਅਸੀਂ ਲੜਾਂਗੇ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਰਹਿ ਗਏ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਵਕੀਲ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ, ਉਹ ਕਿੱਥੋਂ ਵਕੀਲ ਕਰਨਗੇ ਜੀ, ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰ ਕਿੱਥੋਂ ਵਕੀਲ ਕਰਨਗੇ, ਸਰਕਾਰ ਕਰੂਗੀ, ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ। ਜੇ ਵੀ ਕੋਈ ਲੀਗਲ ਹਰਡਲ ਹੈ ਅਸੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਦੂਰ। ਸੋ ਅੱਜ 583, ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਜਦੋਂ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਹਰ ਦੋਸਤ ਮਿੱਤਰ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਜਾਂ ਮਾਂ ਬਾਪ ਖੜ੍ਹੇ ਨੇ ਬਾਹਰ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ 'ਚ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਇੱਦਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ੋਰ ਦੀ ਇੱਦਾਂ ਇੱਦਾਂ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਉਹ ਅੱਖਾਂ 'ਚ ਇੱਕ
उम्मीद पूरी होने का जज्बा जा समझ लो भी जो सोचा सी वो हो गया ते वो मैं देखिया बाहर थोड़े रिश्तेदार च थोड़े माँ प्यो च और होना भी चाहिए। सरकारी नौकरियां का मतलब यह हो गया सी कि नहीं जी साढ़े हिस्से तो आ ही नहीं सकती छड़ ही गए सके भी चलो यार पासपोर्ट बनाओ बाहर चलिए इतने तेरे कुछ नहीं बनना क्योंकि साड़िया सरकार ने इस तो पहला सानू कोई उम्मीद दिखाई हुई नहीं। मुख्यमंत्री कुंडे ला के बह गए महलां च अफसर ने काम नहीं किया जड़िया नौकरियां निकलनिया आखिरी साल कढ़नी है ताकि लोगों को याद जा रहे थोड़ा जा कि आखिरी साल काम किया है क्योंकि इन्हों ये ना लीडर ये लगता है ना कि जनता की मैमोरी बहुत वीक है याददाश्त कमजोर है साढ़े चार साल इन्हें लुट्टो आखिरी तीन चार महीनों च ना लॉलीपॉप जी दे दो थोड़े जे तो लोग साढ़े चार साल भुल जाते हैं जिम्मे हूँ किया नहीं मोदी साहब ने कि 200 रुपये गैस सिलेंडर सस्ता महंगा किन्ना किया सी तां दस्सिया ना 1100 रुपये वधा के 200 कट लिया आप 200 से खुश हो जाने 900 जिहड़ा गया वह किधर गया। मैं तो दसूंगा सारा कुछ जनता भी ऐ कर दिया थोड़े नाल ये ना बिल्कुल उदा की गल है। एक परिवार के कुड़ी का विआह सी चंगा वधिया जिमीदार परिवार से लाडली कुड़ी सी चंगा धूमधाम नाल विआह करन दा फैसला कर लिया लिआंदा समान बड़ी बड़ी अलमारियां टीवी सोफे बैड सोने दे चांदी दे गहने पूरा समान लिआंदा। अगले दिन बरात आनी सी एक रात पहला डाकुआ नूं पता लग गया भी इस घर च माल पे वो ट्रक लियाए ट्रक बैक लाया उन्होंने कुड़ी वालों का परिवार एक कमरे च बंद करके बाहरों गुंडा लाता सारा समान ट्रक च लद लिया डाला बंद करके डाकुआ सरदार कहिंदा कुड़ी वालों का परिवार कहिड़े कमरे च है वो कहिंदे जी इस कमरे च खोलो खोलिया अंदर गया डाकुआ सरदार कहिड़ी कुड़ी का विआह है वह बेचारी डरदी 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 जी उठी जी मेरा विआह है। डाकू ने जेब च हाथ पाया 100 रुपया कट के कहना लै बेटा मेरे वालों शगन है तेरी जिंदगी मंगलमय होवे बहुत है ना तो सिर भी पड़ोसता है ना तो चले गए सारा समान लुट के चले गए। अगले दिन पुलिस आई उस परिवार का एक भी मैंबर पुलिस को FIR लिखाउण नूं तैयार नहीं होया कहिंदे भावें लुट के सारा कुछ लै गए पर बंदे बड़े चंगे सी 100 रुपये शगन दे वो करदे अपने नाल इह ਆਪਾਂ 200 ਰੁਪਏ ਦੇ ਸ਼ਗਨ ਜੀ ਚੱਕਰ ਮਾਰੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਵੀ 4.5 ਸਾਲ ਲੁੱਟ ਲਿਆ ਚੱਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪਰ 200 ਰੁਪਏ ਸਿਲੰਡਰ ਸਸਤਾ ਕਰਤਾ ਯਾਰ ਕਮਾਲ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਐਂ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਸਾਡੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਯਾਰ ਤੁਸੀਂ 75 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਯਾਰ ਕਿੱਥੇ ਚਲਾ ਜਾਣਾ ਸੀ ਦੇਸ਼ ਨੇ ਜੇ ਕਿਤੇ ਨੀਤਾਂ ਸਾਫ਼ ਹੁੰਦੀਆਂ ਇੱਥੇ 1.5 ਸਾਲ ਹੋਏ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਅੱਜ 37,600 ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੌਕਰੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਜੀ 37,600 ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਰਕਾਰੀ ਨੌਕਰੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਾ ਕੇ 56,000-57,000 ਕਰੋੜ ਦੀਆਂ ਫੈਕਟਰੀਆਂ ਆ ਗਈਆਂ ਉੱਥੇ 1,98,000 ਦੇ ਨੇੜੇ ਮੁੰਡੇ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਕੰਮ ਮਿਲੂਗਾ। ਹਰ ਰੋਜ਼ ਮੈਂ ਸੋਚਦਾ ਕਿ ਕਿਹੜੀ ਫਾਈਲ 'ਤੇ ਸਾਈਨ ਕਰਾਂ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਧੀਆਂ ਪੁੱਤਾਂ ਨੂੰ ਕੰਮ ਮਿਲ ਜੇ ਵਿਹਲੇ ਨਾ ਰਹਿਣ ਉਹ ਵਿਹਲਾ ਮਨ ਸ਼ਤਾਨੀ ਦਾ ਘਰ ਫਿਰ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਜਾਣਗੇ ਬੁਰੀ ਸੰਗਤ 'ਚ ਪੈਣਗੇ ਨਸ਼ਿਆਂ 'ਚ ਜਾਣਗੇ ਇੱਧਰ ਜਾਣਗੇ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਖੇਡਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਸਪੋਰਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਵਧੀਆ ਕੀਤਾ ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਜਿੱਤ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਅਦ 'ਚ ਪੈਸੇ ਦੇਵਾਂਗੇ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿੱਤਣ ਜੋਗੇ ਤਾਂ ਕਰ ਲਓ। ਅਸੀਂ 8-8 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇ ਤਾ ਏਸ਼ੀਆਈ ਖੇਡਾਂ ਤੋਂ ਕਿ ਸ਼ੂ ਤਾਂ ਲੈ ਲਓ ਉਹ ਬੂਟ ਤਾਂ ਲੈ ਲਓ ਜਿਹੜੇ ਨਾਲ ਭੱਜਣਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਜੈਵਲਿਨ ਤਾਂ ਲੈ ਲਓ ਉਹ ਗੱਦੇ ਤਾਂ ਲੈ ਲਓ ਜਿੱਥੇ ਕੁਸ਼ਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇੱਥੇ ਮਿੱਟੀ 'ਤੇ ਕੁਸ਼ਤੀ ਕਰਕੇ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰਕੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਉੱਥੇ ਗਾਂ ਗੱਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਗ੍ਰਿਪ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ। ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਆ ਅੱਜ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਇਸ ਵਾਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ 20 ਮੈਡਲ ਆਏ ਨੇ ਇਕੱਲੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਔਰ ਗੋਲਡ ਮੈਡਲ ਨੂੰ ਕਰੋੜ ਅਤੇ ਚਾਂਦੀ ਨੂੰ 70 ਅਤੇ ਬ੍ਰੌਂਜ਼ ਨੂੰ 40 ਜੇ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ
देवे। और ये भी नहीं हैगा जिन्होंने इंडिविजुअल जीते है, निशानेबाजी जा अपना बॉक्सिंग तो इंडिविजुअल तो उन्होंने देने ही देना करोड़। हॉकी की टीम ने गोल्ड मेडल जीते है, 10 प्लेयर पंजाब के ने, यह मतलब नहीं है कि सारी टीम को करोड़ रुपए देवे, अभी कल कल प्लेयर को करोड़ करोड़ देवे। फिर स्पोर्ट्स वाल रुझान बधूगा लोगों का, भी असं भी खड़ावे अपने जवाकों यार। पुलिस के जिस तरह चीमा साहब कह भर्ती शुरू करती कि करो भर्ती यार, नवी पोस्टा क्रिएट करो। क्यों आप करी जन्ने कि मुंडे मतलब ये नहीं है, ये नहीं है कि टीचर नहीं है पंजाब, टीचर बहुत ने। असी तो हम 12,710 तो असं पक्के किए ने, हम पहला कितने से पानी टैंकिया से, स्कूल खाली है, स्कूल के सामने पानी की टैंकी है वो भरी पई है मोटरों नाल। मैं कहना उन्होंने थले ला के इधर इधर इधरले पासे भेजो यार, स्कूल जाओ। 12,710 किए हैं जी ईटीटी वाले, जे जिन्होंने कोई होर ही नाम रखे हुए थी, सिक्ख्या प्रोवाइडर पता नहीं की, टीचर कहो यार, मास्टर कहो उन्होंने। छोटी मोटी गल है किसी पढ़ाना, किसी विद्या का दान देना, विद्या का दान तो सब तो बड़ा, विद्या विचारी तो परोपकारी। इज्जत मान मिले टीचर नू, अपने जवाकों जो टीचर नू ही आपके फ्यूचर की चिंता हो, अपने बच्चों का फ्यूचर किवें बनाऊगा। सो लेके चलने आइडिया से आपदियां, सानू कोई लोड़ नहीं जी। मैनू पत्रकार कहिंदे जिहड़ी कुर्सी ते तुसीं बह गए, इस कुर्सी ते बह के बहुत वड्डे वड्डे दा दिमाग खराब हो जांदा, थोड़ा नहीं होया, 1.5 साल हो गया। मैं कहा एक फर्क है, च फर्क यह है जिहड़े पहलां सी ना वो कुर्सी ते बह के मशहूर हुंदे सी, मैं मशहूर होकर कुर्सी ते बैठा। मैनू कोई दौलतां शोहरतां दी लोड़ नहीं, किसी अखबार च जां किसी टीवी ते अपनी फोटो छपाउण दा चाह नहीं। सिर्फ चाह है तां जनून है तां लोकां वास्ते काम करन दा, कि इसे जन्म च जे कितें काम आ जाइए पंजाबियों के, तो बड़ा पुन की हो सकता है। इत्थे नरक सुरग ने, अब्दुल कलाम जी ने कहा सुपने वो नहीं होंगे जिहड़े थोनू नींद च आते हैं, सुपने वो होंगे ने जिहड़े थोनू सौण नहीं देंगे। वो सुपने लैके चले हैं, पंजाब नू रंगला पंजाब बनाउण दा सुपना मैनू सौण नहीं दिंदा। पंजाब दे नौजवानां नू, मुंडे कुड़ियां नू उन्हां दी डिग्री मुताबक उन्हां दे अहुदे देना, उहदा सुपना मैनू सौण नहीं दिंदा। पंजाब दे विच व्यापार इन्ना ज़्यादा वधिया होवे कि पंजाब नंबर वन बन जाए, वह सुपना मैनू सौण नहीं दिंदा। पंजाब दे मजदूरां किसानां दी भलाई होवे, उहनां दीआं फसलां बिकण, MSP ते बिकण, वह भंगड़े पाउंदे जाण मंडियां चों, वह सुपना मैनू सौण नहीं दिंदा। सुपना वो नहीं होंदा जिहड़ा नींद च आउंदा, सुपना वो होंदा जिहड़ा सौण नहीं दिंदा। वड्डे सुपने लैने चाहिए। कई बंदे कुर्सियां करके जाने जाते हैं, पर कई कुर्सियां बंदियां करके जाने जाते हैं। कई बंदे कुर्सियां ते बह के वड्डे हो जाते हैं, कई कुर्सियां बंदियां करके वड्डियां हो जाती हैं। डिसीजन की लाए उत्थे बह के, तो यही तो मैं पूछना सी उत्थे एक तरीका डिबेट च कि आ जाओ साहब कर लें। 1970 तो 1965 तो जदों तो सरकार 66 तो पंजाब बने, आ जाओ चारे जने, आ जाओ चार ने, चलो एक तो इधर ही गया हो है तो उही चार ही ने, तो आ जाओ बह जाने आपां ते आपां दस, तुसी कुर्सियां ते बैठे सीगे, तुसी डिसीजन किहड़े किहड़े लए ते तुसी दस दो। 1.5 साल तो मैं बैठा, मैं दस दिना, आ जाओ। पहले तो कहते आवांगे आवांगे आवांगे, आखिरी वाले दिन थोनू पता ही है फिर ना, कुर्सियां खाली रह गई। वो फिर जो हूँ बोलते हैं भगवंत मान नहीं करता भगवंत मान, मैं कहना जी उदे आ जाते इतने, लोग भी कहते हैं फिर उदे क्यों नहीं गए, उत्थे आ जाते, उत्थे उत्थे आने की हिम्मत है नहीं जनाब। एडे एडे भारी बैग ने करप्शन के, मैं उन्होंने पत्रे खोल देने से उत्थे ब्याह चको, फिर आए नहीं ना जी। इत्थे क्यों करते हो, खुले समान च करांगे, इत्थे पुलिस क्यों है, बहाना तो जो भजन का बहाना जिहड़ा मर्जी ला लो ना। और कितना वधिया आइडिया सी
दुनिया भर के डिबेट देखी गई है, दुनिया भर च पंजाबियों ने देखी है। और कितना वधिया आइडिया कि आप बह के गल कर लिए, चलो दसो तुम की किया की कर रहे हैं, दस दो ना। एक कहिंदा मैं पत्ते नहीं खोलदा, मैं पत्ते ही है नहीं तेरे कोल भरा, पत्ते ही दो रह गए, दो चो भी एक पप्पू बन नू फिरदा है। दसो दूजा कहिंदा मैं उस स्टेज ते, मैनू स्टेज ते शक है, असीं की करना उत्थे, तुहानू उत्थे कोई जितन हारन थोड़ी गए सी, तां गल करन गए सी पंजाबियां सामने, भी दस दो कदों ब्रेन ड्रेन शुरू हो गया, कदों तो बाहर भजन लग गए पंजाबी, मैं दस दिना नहीं तो फिर कदों तो बाहर भजन लग गए। इन्हां दा हालात कहावत है ना, जैसी दृष्टि वैसी सृष्टि, जिहो जिहे ने उन्हां नूं इहो जिही नजर आउंदा, बस उन्हां नूं हमेशा आपदे रिश्तेदार, उन्हां नूं हमेशा पैसा, उन्हां नूं हमेशा आपदा कारोबार ही नजर आउंदा है, क्योंकि जैसी दृष्टि वैसी सृष्टि। तो सानू हमेशा पंजाब के लोग नजर आते हैं कि यार नहीं आप कि चेर हूँ कनेडा अमरीका कहीं जाई जावे, वह मुल्कों भी बुरा हाल हो गया, रोज़ उतों मौत दियाँ खबर आदि ने, उत्थे बहुत बुरा हाल है, कोई सौखा नहीं है जाके उत्थे सैट होना, इत्थी कर लिए, धरती उपजाऊ है, कौम मेहनती है, कोई चीज़ की घाट नहीं रखी हुई परमात्मा ने, इत्थी कर लिए, सिस्टम ठीक कर लिए। उस सिस्टम नूं ठीक करन वास्ते अज तुहानूं नियुक्ति पत्र दिते जा रहे ने, अपना अपना योगदान जरूर पायो इस सिस्टम नूं ठीक करन दे विच। हर किसी के हाथ में बिक जाए इसके लिए हम तैयार नहीं, हर किसी के हाथ में बिक जाए इसके लिए हम तैयार नहीं, हम हैं कोई तेरे शहर का अखबार नहीं। सो जे तुसी आप सोच लोगे कि मैं हाँ जी, मैं अपनी जमीर ना गल करके करदा, मैं गलत काम नहीं करना, तो किसको केड़ा माई दा लाल है थानू खरीद लूगा, बिकदा तो उही है जिहड़ा मंडी च है, जिहड़ा मंडी च नहीं उहदी की कीमत की पाऊंगे, जिहड़ा मंडी च नहीं हैगा उहदी कीमत की पाऊंगे, बिकदा वह है जिहड़ा मंडी च अवेलेबल है, उहदा रेट घट वध हो सकदा, पर जिहड़ा मंडी च ही नहीं हैगा उहनू की खरीद लोगे। गुरभजन गिल जी का शेयर है कि अपने वल्लों तां दरिया वड्डे घर जांदा है पर समुंदर दे विच जाके वह मर जांदा है। गर्दन सीधी रखण दा मुल उतार रहे हैं जनाब, बशर्मा का तो नीवी पा के भी सर जाता है, खाली नीवी पानी उन्होंने, इस करके पंजाब की गर्दन सीधी रखने का मुल तारा, जो मर्जी तारना पवे पर पंजाब की गर्दन झुकन नहीं देनी। और बहुत वधिया नतीजे आ रहे हैं, बहुत वधिया, हौली हौली रंगले पंजाब के रंग, हाई 1.5 साल ही होया ना, थोड़ा जहा टाइम लगेगा, देखो 70 साल पुराने रोग में तुम 1.5 साल थोड़ा जहा मोड़ा जहा तो पै गया ना, तो पिंडां च तुसी जाओगे अज जलेबियां अज बनणगियां ना पिंड, अज कड़ाही चढ़ूगी ना, अज कल चढ़ूगी, भंगड़े पहनगे, पूरा पिंड आऊगा बधाई देण, साडे पिंड दा एक होर मुंडा सरकारी नौकरी ते लग गया, साडे पिंड दी इक होर कुड़ी सरकारी नौकरी ते लग गई, पिंडां च हुण आपस च इह कंपीटीशन है कि साडे 5 हो गए, थोड़े किन्ने ने, साडे 6 ने, अच्छा फिर साडे में 2-3 मुंडे हुण अगे आउणगे। सो नौकरियां दा कंपीटीशन कराओ यार, तुसी आपस च लड़ाई जांदे उहनां नूं, और नौकरियों की कोई घाट नहीं होंगी, नीयत साफ होनी चाहिए। साढ़े को भी उही खजाना जनाब, उही बिजली के खंभे ने, उही तारा ने, उही ग्रिड ने, हुण किवें आउंदी है, असी कोई नवें तां लिया के लाते कितों, नाले नाले खजाने च घाटा नहीं हैगा जी, खजाने च भी वाधू पैसा, खजाने च पैसा आऊगा तो पब्लिक ते लगेगा ना, पहला की होंदा सी खजाने च पैसा आ जांदा सी पर जाता इदा के घर से, फिर लोगों वास्ते बचते ही कुछ नहीं, वो पासपोर्ट बनाते फिर मंगोलिया चले जाओ, अरमीनिया च बकरियां चारते फिरते मुंडे, अरमीनिया वर्गे गरीब देश साढ़े पंजाबी फिरते जी, आ दुबई शारजा ना शेखा के उठ चारते फिरते है। जो मैं फोन आता उन्होंने ना तो मैं बहुत
बुरा लगता कि यार साढ़े छे छे फुटे जवान साढ़े उठ चार दे फिर दे उते टिब्बे च शेखां दे तो कहते बुला लो भाई जी वापस बुला लो बुलावांगे थोड़ा टाइम दे दो बस। ये सूबा यार तुसी दुनिया के एक्सपर्ट लिया के जमीन दिखा दो ते लोग दिखा दो ले शर्त ला लो एक दिन च कह देंगे कि सूबा भुखा मर नहीं सकता इन्नी फर्टाइल लैंड है इन्नी कौम मेहनती है पानी है पहाड़ है सारा कुछ है फिर असी यार भजी जाने उधर इट्स अ वेरी सैड पार्ट ऑफ पंजाब चक के फिर उही फिरते ने ओ सुखबीर बाल दे मगर खड़े तीन चार जो उन्हें कुछ नहीं देखना होता बोलिया की है उन्होंने कहा सह कितने चलता वो बोले सो यार की करी जाने कोई देखता नहीं भी वो कोई गल बोले सोने वाले जकारा छड़न वाली कोई जगह है या ना ना जी ओ मां दा पुत उहनूं इह नहीं पता लगता घनौर फरीदकोट च जां पटियाले च है ओ छड्डी जांदा उत्तों है जी ओ कांग्रेस वाले कदे उधर चल जांदे ने भाजपा कनी कहिंदे इधर सांह घुटदा सी फिर उधर पता नहीं किहड़ी ऑक्सीजन मिल गई फिर उधरों भी कहिंदे ना हुण इधर घुटदा इधर आवांगे आ की ना ज्यादा बोलदा ना टीवी ते बेरका राजकुमार बेरका पहले कांग्रेस वालों बोलता हूं सी फिर बीजेपी वालों बोलने लग गया हूँ फिर कांग्रेस च आ गया मैं तेरे नाल तो बेरका का दुध ही चंगा यार फैक्ट्री चो एक बार निकल के दोबारा फैक्ट्री च नहीं आना ना सही है ना कहना भरम ठीक है ना कमाल है यार फिर लोग समझते की हो यार हूँ मैं इधर आ गया हूँ मैं इधर एक्सेप्ट करो हूँ मैं उधर चला गया मैं उधर एक्सेप्ट करो खड़ो तो सही कदे लोगों कैप्टन का परिवार कैप्टन का टब्बर जदों मुगलों का राज सी ये मुगलों नाल सी अंग्रेजों का राज आ गया ये अंग्रेजों नाल हो गए कांग्रेस का राज आ गया ये कांग्रेस नाल हो गए अकाली दल का राज आ गया ये अकाली दल च हो गए बीजेपी का राज आ गया हूँ बीजेपी च हो गए मां दे पुत्तां ने कुछ छड्डिया ही नहीं यार इन्होंने ठेका लिया सी तुहानूं वोटां पाउण दा यार रजिस्ट्रियां करातियां सी कि तुसीं जिधर जाओ असीं उधर ही जाइए मर जा चिड़िए ज्यों जा चिड़िए सो इस करके साथ दिओ साडा असीं अपने अपने काम धंधे छड्ड के आए होए हां नहीं मैं भी पैसे कमाई जांदा फिल्मां चों मैं कहड़ा कोई फेल कलाकार सीगा जी अब मेरी टीम ही है सारी फिल्मां च करमजीत हो गया अनमोल मुंडा विनू हो गया सारे जुगनू वाली टीम ही है सारी तो मैनू की लोड़ सी फिर पता लाने की बी मैनू की लोड़ सी तू गाला सुनने की पैसे कमाऊंदा मैं वधिया आपदे पर हर गल पैसा नहीं हुंदी किसी बंदे नू कहा गया जिन्ना समा तू इधर लाया अपने काम करती ला लैंदा हुण तक तू मेरा मित्रा पैसे बहुत कमा लैंदा पैसे नाल पोजीशन बनदी कोई कारोबार चला लैंदा धनियां दी सूची विच तू भी अपना नाम लिखवा लैंदा अगर जवाब आया कहिंदा गल तां तेरी ठीक है मित्रा मैं पैसे बहुत कमा लैंदा धनियां दी सूची विच मैं भी अपना नाम लिखवा लैंदा पर रुखां नाल छावां मिटदियां इस समां सब नूं ढा लैंदा किन्ने धनी हो तुर गए कौन किसी का नाम लैंदा कौन लिखदा फिर सच्ची गुरबाणी जे नानक हट्टी पा लैंदा गुरु नानक देव जी दुकान खोल के बह जाते फिर सज्जन ठग वर्गियां नूं कौन सुधारदा फिर मलक भागो ते भाई लालो दीआं रोटियां चों फर्क कौन कढ़दा पंजिआं नाल पहाड़ कौन रोकदा उदासियां करके किरत करो दा ते सच दा होका कौन दिंदा जनाब हर गल पैसे वास्ते नहीं हुंदी साडे कोल इहो जिहे गुरु पए ने असीं तां पैड़ां दी पैड़ धरनी है बस शहीद आजम भगत सिंह 23 साल की उम्र जनाब 23 साल की और 17 साल का घरों निकलिया सिर्फ 6 साल च 6 साल च रहिंदी दुनिया तक नाम रहूगा इत्थे 99 साल का बंदा होके मर जाता पिंड नूं नहीं पता लगता कि वह मर गया जां जिउंदा है जी आदमी बड़ा सालों से नहीं आदमी बड़ा ख्यालों से होता है ख्याल बड़े सी भगत सिंह होरां दे
शहीद आजम भगत सिंह उन्होंने लिखा इश्क करना सबका पैदायशी हक है, इश्क करना सबका पैदायशी हक है, क्यों ना इस बार वतन की सरजमी को महबूब बना लिया जाए। जेड़े वतन की धरती महबूब मनते बहार आप बहार हसा यार आप छड़ छड़ के क्यों भजी जाने हूँ तब चलो हूँ तो चेंज आ गई ना आप क्यों कहने भी असी की लैना यही यही आया करे कोई नहीं आता इन्हों टब्बर के टब्बर ने बिड़ गए। मैं उत्थे उस घर च रहना जी मैं तो सस बाई गॉड दो दो टाइम तो अरदास करते हैं ना पानी का छिट्टा दिने भी पता नहीं की पाप होए होने इतने जो फाइल आदि ने चक चक कमाल कोई पंजाब के हक च फैल सैन नहीं हुई जी जनाब तो यही मैं कहता सी भी आ जाओ उत्थे डिबेट शुरू कर लें पता ना जी ये साड़ी जद्दी जमीन है जी ये साड़ी फलाने ने दित्ती सी सानू तो किसी ने दित्ती नहीं फिर हाँ गुड़गांव कहिंदा मैं फिर पाया सीगा इंडस्ट्रियल वो निकले सी प्लाट मैं उस अपलाई किया सी मेरा लक्की ड्रॉ निकलिया सीगा साडा तो निकलता नहीं जी लक्की भी तुसी हो किसी नदिया के घाट पर अगर अगर जे नेता लोग बस जाते किसी नदिया के घाट पर अगर जे नेता लोग बस जाते तो जनता के प्यासे होंठ दो बूंद पानी के लिए भी तरस जाते। गनीमत है शुक्र है मौसम पर हुकूमत चल नहीं सकती वरना सारे के सारे बादल भी इनके खेतों में ही बरस जाते। कुछ तो छोड़ो यार पब्लिक वास्ते कोई नौकरी भी छोड़ दो यार जिहड़ी भतीजे नूं नहीं देनी किसी जवाक नूं दे दो होर नूं ना मामे चाचे भूआ फुफड़ जो लगते रिश्तेदार ही नहीं। अच्छा एक गल होर है हुण होऊ बहुत बुरी क्योंकि इन्हां दे जवाकां नूं होर कोई काम आउंदा ही नहीं आपां तां फिर मिस्त्री बन जाने मोबाइल फोन दी कर लैणे कोई ना कोई जुगाड़ कर लैणे आपां तां इन्हां नूं कुछ नहीं आउंदा सारे कॉन्वेंट च पढ़े हुए ने ना पंजाबी आउंदी इन्हां नूं ना गल करनी आउंदी है। वो सुखबीर बाल कहते नहीं ला साढ़े दो बजे उठा कर लोग हूँ वो मैं ढाई होंगे ढाई साढ़े दो तो इन्हों कख नहीं होंगे इन्हों बस इन्हें पिता पुरख ही मिल मिल जाता सी हूँ वो तुम खो लिया हूँ नहीं फिर हूँ मुश्किल है हूँ लोगों का राज है हूँ लोग मैं मोटा फड़ के भी रोक लेंगे ने मैं हर रोज़ तीन तीन चार चार फंक्शन जाना मैंने पत्रकार कहते परिवार को कदों टाइम दें मैं हर रोज़ दिना कहते आप तो तीन तीन चार चार फंक्शन करते हो मैं कितने कर दा कहते पंजाब में मैं पंजाब मेरा परिवार है मैं तो परिवार ची हूं बेबे मेरी वो पिंड रही है ज़्यादातर पिंड रही है आ जाती कदे कदे दो चार दिन चंडीगढ़ जी नहीं लगता आम आम तौर पर अपनी मावं बापू का पिंड जी लगता है ना इतने टीवी भी किन्ना चर देख लैणगे उरे कोई है नहीं उत्थे वधिया उत्थे बेबे कोले आ जांदियां पिंड दियां चाचियां ताईयां बैठे रहिंदे ते कोई पत्रकार उत्थे आ गया यूट्यूब वाले मुंडे जांदे वो कहिंदे इंटरव्यू करन लग गया वो कहिंदा बेबे देखो पिछले पासे कहिंदा कंध देखो तुसीं इट्टां जमा भुरियां पईयां ने ते हुण तां मुख्यमंत्री दी मां बण गए हुण टीप टूप करा लो कोई प्लस्तर करा लो वो कहिंदी ना भाई देखो बजुर्गां दे कित्थों तक दे ख्याल हुंदे ने कहिंदी ना इस घर च थोड़ा नहीं चलूगा वो कहते क्यों कहते की पता केड़ी करमाली इट लगी हुई है इस घर च मेरे पुत नूं एडे वड्डे ओहदे ते बिठाता ते मैं ओहदे थौड़ा चला दूंगी तां असीं किस्मत ते थौड़ा चलावांगे। सो जद्दी घर जड़ां इत्थों सीखण नूं मिलदियां सो जिड्डे मर्जी वड्डे बंदे बन जाओ हजे तुहाडी इह पहली नौकरी है पर इह आखरी नहीं हैगी होर पढ़ियो हुण तां मौका मिलेगा पीसीएस की तैयारी करियो आईएएस की तैयारी करियो ये नौकरी तो एक बहाना बन गया कि चलो हुण पढ़न दा मौका मिल गया ठीक है ना ते तुसी जाओ पर जिथे मर्जी चल जाओ जड़ा ना भुल्लियो बस अपने जिहड़े पिंडां चों आए हो दोस्तां मित्रां हुण अज नौकरी मिल गई एवें ना गुआंढियां दे घर मूहरे जाके हारन मार लग जाओ घर दा है ना भी मैनूं नौकरी मिल गई उहनूं भी दसो यार किवें मिल गई नौकरी ते किवें पेपर हुंदा सी वो भी कामयाब हो जाए वो कहिंदा थोड़े पल्ले लैंदा कुछ सरकार कोल पैसे पए ने असीं तुहानूं तनखाह देनी है। सो इस करके अपने जड़ां नाल जुड़े रहना बहुत जरूरी है इत्थों असीं जिहड़े भेजदे हां
ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਆਰਗੈਨਿਕ ਹੋ ਹੁਣ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਕੁਰਸੀਆਂ ਤੇ ਬੈਠੋਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਲੋਕ ਆਉਣਗੇ ਲੋਕ ਅਫਸਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਫਸਰ ਹੀ ਕਹਿਣਗੇ ਵੀ ਅਫਸਰ ਹੈ ਕਿਹੜਾ ਕੁਰਸੀ ਤੇ ਬੈਠੇ ਨੂੰ ਅਫਸਰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਲੋਕ ਤੇ ਸਵੇਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆਉਣਾ ਕਿਸੇ ਨੇ ਫਾਈਲ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂ ਫਾਰਮ ਲੈ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਜਾਂ ਮੰਦਰ ਜਾਂ ਮਸਜਿਦ ਜਾ ਕੇ ਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਅਰਦਾਸ ਕਰਨੀ ਹੈ ਦੁਆ ਕਰਨੀ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਵਧੀਆ ਅਫਸਰ ਬੈਠਾ ਹੋਵੇ ਮੇਰੇ ਫਾਰਮ ਦੇ ਦਸਖਤ ਕਰ ਸਮਝ ਲਓ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਂ ਦੀ ਅਰਦਾਸ ਕਰਿਆ ਹੈ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਚੁੱਕ ਕੇ ਭਗਾ ਕੇ ਮਾਰਿਆ ਫਾਰਮ ਉਹਦਾ ਕੀ ਹੈ ਬਾਬਾ ਰੋਜ਼ ਮੂੰਹ ਚੱਕ ਕੇ ਆ ਜਾਣਾ ਤੂੰ ਇੱਥੇ ਫਿਰ ਸਮਝ ਲਓ ਤੁਸੀਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਅਰਦਾਸ ਮੋੜਤੀ ਫਾਰਮ ਨਹੀਂ ਮੋੜਿਆ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦਾ ਕੰਮ ਕਰਤਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਬੈਠੋ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਫਾਰਮ ਘੱਟ ਹੈ ਮੈਂ ਹੀ ਕਰਾ ਦੇਣਾ ਪੂਰਾ ਉਹ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਭੇਜ ਦੋਗੇ ਦੁਬਾਰੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਜਾਊਗਾ ਬਈ ਪਰਮਾਤਮਾ ਇਸ ਬੰਦੇ ਦਾ ਨਾ ਪਰਿਵਾਰ ਤੰਦਰੁਸਤ ਰਹੇ ਮੇਰਾ ਕਿੰਨਾ ਅੱਜ ਫਿਰ ਡਬਲ ਅਰਦਾਸ ਹੋ ਗਈ ਸਮਝ ਲਓ ਫਿਰ ਸੋ ਜਿੰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਗਰੀਬਾਂ ਦੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਲਈ ਜਾਓਗੇ ਉਨੇ ਉੱਪਰ ਚਾਈ ਜਾਓਗੇ ਗਰੀਬ ਦੀ ਹਾਂ ਅਤੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਦਰਗਾਹ ਸਿੱਧਾ ਰਾਹ ਸਿੱਧਾ ਰਾਹ ਨੋ ਬਾਈਪਾਸ ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਕੰਮ ਦੇਣਾ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਈਨਾਂ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਕਬੀਲਦਾਰੀ ਲੀਹ 'ਤੇ ਆ ਸਕਦੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਦਸਖਤਾਂ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਚੁੱਲ੍ਹਿਆਂ ਦੀ ਅੱਗ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਬਚੀ ਰਹਿ ਸਕਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਬਲ ਸਕਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈਆਂ ਦਿੰਦਾ ਕਲਮ ਨੂੰ ਵਰਤੋ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡਾ ਪੈਸਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਿਆ ਇੱਥੋਂ ਜਾਣ ਵੇਲੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਲਓਗੇ ਪੈਸੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਫਿਰ ਚੋਰੀ ਦੇ ਪੁੱਤ ਗੱਭਰੂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਇਹ ਵੀ ਦੇਖ ਲਿਓ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਦੀ ਨਜ਼ਾਰਾ ਤਾਂ ਦੇਖੋ ਸੀ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਦਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਦਾ ਨਜ਼ਾਰਾ ਹੀ ਅਲੱਗ ਹੈ ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਉਮੀਦ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਬਣੇ ਹੋ ਮੈਂ ਉਸ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਮੁਖੀਆ ਲਾਣੇਦਾਰ ਹਾਂ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਹੋਵੇ ਕੋਈ ਸੁਝਾਅ ਹੋਵੇ ਕੋਈ ਸ਼ਿਕਵਾ ਹੋਵੇ ਸਿੱਧਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸੰਪਰਕ ਕਰੋ ਕਿ ਆਹ ਘਾਟ ਹੈ ਜੀ ਜਾਂ ਨਾਲ ਦੀ ਕੁਰਸੀ ਵਾਲਾ ਐਂ ਕਰੀ ਜਾਂਦਾ ਜੀ ਬਦਨਾਮ ਸਾਰਾ ਦਫ਼ਤਰ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਦੱਸੋ ਅਸੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਹੱਲ ਉਹਦਾ ਸੋ ਮੈਂ ਦਿਵਾਲੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਦੀਵੇ ਨੇ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਵਿੱਦਿਆ ਦਾ ਚਾਨਣ ਤਰੱਕੀ ਦਾ ਚਾਨਣ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਦਾ ਚਾਨਣ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣ ਅੱਜ ਧਨਤਰੇਸ ਹੈ ਅੱਜ ਕੁਛ ਨਵਾਂ ਖਰੀਦਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਨਵੀਂ ਅੱਜ ਡਿਗਰੀ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲੇ ਹੋ ਅੱਜ ਨਵੀਂ ਨਿਯੁਕਤੀ ਪੱਤਰ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਕਿਸਮਤ ਵਾਲੇ ਹੋ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਸਾਰਾ ਹੀ ਕਿਸਮਤ ਵਾਲਾ ਹੋ ਜੂਗਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਟਾਈਮ ਤਾਂ ਲੱਗ ਜੂਗਾ ਪਰ ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ ਸੱਚੀ ਨੀਅਤ ਨਾਲ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਰੀਏ ਨਾ ਫਿਰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਸਾਥ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਲੋਕਾਂ ਕੋ ਅਕਸਰ ਕਹਿਤੇ ਸੁਣਾ ਹੈ ਜਿੰਦਾ ਰਹੇ ਤੋ ਫਿਰ ਮਿਲੇਂਗੇ ਲੋਕਾਂ ਕੋ ਅਕਸਰ ਕਹਿਤੇ ਸੁਣਾ ਹੈ ਜਿੰਦਾ ਰਹੇ ਤੋ ਫਿਰ ਮਿਲੇਂਗੇ ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਦਿਲ ਨੇ ਕਹਾ ਹੈ ਮਿਲਤੇ ਰਹੇ ਤੋ ਜਿੰਦਾ ਰਹੇਂਗੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈ ਧੰਨਵਾਦ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਮੁਆਫੀ ਸਹਿਤ ਇੱਕ ਘਟਨਾ ਸਾਂਝੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹਾਂਗਾ 16 ਮਾਰਚ 2022 ਦਾ ਖਟਕੜ ਕਲਾਂ ਦਾ ਦਿਨ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਵਾਗਡੋਰ ਸੰਭਾਲੀ ਸੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸਹੁ ਚੁੱਕ ਸਮਾਗਮ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਇਹ ਗੱਲ ਇਸ ਕਰਕੇ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮਾਤਾ ਜੀ ਦੇ ਉੱਚੇ ਸੁੱਚੇ ਵਿਚਾਰਾਂ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਤਾ ਜੀ ਸ਼ਹੀਦ ਆਜ਼ਮ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਦੇ ਬੁੱਤ ਤੇ ਸਿਜਦਾ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉੱਥੇ ਜੋ ਬਾਹਰ ਕਿਆਰੀਆਂ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਹਨ ਉਸ ਵਿੱਚੋਂ ਮਿੱਟੀ ਖੁਰਚ ਖੁਰਚ ਕੇ ਨਾ ਆਪਣੇ ਰੁਮਾਲ ਵਿੱਚ ਬਣ ਰਹੇ ਸਨ ਮੇਰੇ ਵਰਗੇ ਨੇ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਪੁੱਛ ਲਿਆ ਮਾਤਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਮੱਥਾ ਤਾਂ ਟੇਕ ਕੇ ਆਏ ਤੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਮਿੱਟੀ ਕਿਉਂ ਖੁਰਚ ਖੁਰਚ ਕੇ ਇਕੱਠੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਇਹ ਮਿੱਟੀ ਮੈਨੂੰ ਹਰ ਟਾਈਮ ਇਹ ਯਾਦ ਕਰਾਏਗੀ ਕਿ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤ ਨੇ ਜੋ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਵਾਗਡੋਰ ਸੰਭਾਲਣੀ ਹੈ ਹਰ ਟਾਈਮ ਇਸ ਪੁੱਤ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ ਹੈ ਉਸ ਮਾਤਾ ਜੀ ਨੂੰ ਪ੍ਰਣਾਮ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵਿਰਾਸਤ ਲੈ ਕੇ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਸਾਡੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਪੰਜਾਬ ਜੀ ਦਾ ਇਹ ਜੋ ਜਨੂੰਨ ਹੈ ਜੋ ਪੰਜਾਬ ਲਈ ਪਿਆਰ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਸਲਾਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਸਮਾਗਮ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵਧਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਪਸ਼ੂ ਪਾਲਣ ਵਿਭਾਗ ਦੇ ਉਹਨਾਂ 360 ਜੋ ਟੋਟਲ ਸਾਡੇ ਕਰਮਚਾਰੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਵੈਟਨਰੀ ਅਫਸਰ ਵੈਟਨਰੀ ਇੰਸਪੈਕਟਰ ਅਤੇ ਹੋਰ ਕਰਮਚਾਰੀ ਤੇ ਅਧਿਕਾਰੀ ਸ਼ਾਮਲ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਨਿਯੁਕਤੀ ਪੱਤਰ ਦੇਵਾਂਗੇ ਮੈਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜੋ ਪਸ਼ੂ ਪਾਲਣ ਮੰਤਰੀ ਹਨ ਸਰਦਾਰ ਗੁਰਮੀਤ ਸਿੰਘ ਖੁੱਡੀਆ ਜੀ ਅਤੇ ਐਡਮਿਨ ਸੈਕਟਰੀ ਹਨ ਇਸ ਵਿਭਾਗ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਉਹ ਮੰਚ ਤੇ ਆਉਣ ਦੀ ਕਿਰਪਾਲਤਾ ਕਰਨ ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਹੱਥੋਂ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਜੋ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਜ ਦੇ ਖੁਸ਼ਕਿਸਮਤ ਉਮੀਦਵਾਰ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਅਪੁਆਇੰਟਮੈਂਟ ਲੈਟਰ ਦੇਣਗੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੈਟਨਰੀ ਅਫਸਰ ਡਾਕਟਰ ਮੁਸਕਾਨ
पुत्री वरिंदर जग्गा मुक्तसर साहिब तो। इन्हां तो बाद वैटनरी इंस्पैक्टर अर्जुन सिंह पुत्र कंवलजीत सिंह जिला मुक्तसर साहिब। इन्हां तो बाद वैटनरी इंस्पैक्टर गुरदित सिंह पुत्र लाल सिंह जिला संगरूर। मिल्क रिकॉर्डर श्रीमती अकृति कश्यप पुत्री श्री प्रदीप सिंह जिला पटियाला। इन्हां तो बाद मैं बेनती करांगा आबकारी विभाग दे जो मंत्री साहब हन अते एडमिन सैकटरी ओ मंच ते अगे आउणगे अते मुख्यमंत्री साहब दे कर कमलां नाल नवे नियुक्ति पत्र वंडवाउणगे। सब तो पहले कैंडीडेट हन एक्साइज इंस्पैक्टर बिस्मार्क सिंह मंत्री जी दे कर कमलां नाल 100 एक्साइज इंस्पैक्टर नवे जो हन अपॉइंटमेंट लैटर प्राप्त कर रहे हन। ए टॉपर भी हन तरनवीर सिंह ए भी एक्साइज इंस्पैक्टर हन। ताड़ियां जरूर इन्हां दी हौसला अफजाई लई बड़ा ही कंपीटीशन करके ते पंजाब भर चो आए हन। जसप्रीत सिंह एक्साइज इंस्पैक्टर जिला संगरूर। सुमनदीप कौर एक्साइज इंस्पैक्टर पटियाला। इन्हां तो बाद फाइनेंस डिपार्टमेंट जिथे के 98 नवीआं भर्तियां होईआं हन। सैक्शन अफसर 52 हन अते सहायक खजानची 46 हन। मानयोग मंत्री साहब अते एडमिन सैकटरी मुख्यमंत्री जी हत्थों ए नियुक्ति पत्र दिवाउणगे। सब तो पहले उम्मीदवार जतिंदर प्रीत कौर बाठ पुत्री महेंद्र सिंह ए सैक्शन ऑफिसर सिलेक्ट होए हन जिला संगरूर। शैली गर्ग सैक्शन ऑफिसर वित्त विभाग पुत्री श्री राकेश गर्ग संगरूर तो हाने भी। मिस लिमसी पुत्री श्री महेंद्रपाल सहायक खजानची वित्त विभाग। मिस गुरप्रीत कौर पुत्री श्री अजमेर सिंह बरनाला डिस्ट्रिक्ट तो सहायक खजानची। हुण वाटर सप्लाई ते सैनिटेशन मिनिस्टर साहब नूं बेनती करांगा ते उहनां दे नाल उहनां दे एडमिन सैकटरी कि ओह मुख्यमंत्री जी दे कर कमलां नाल नवें चुणे जो ऑफिसर हन उहनां नूं नियुक्ति पत्र दिवाउणगे। कुलविंदर सिंह पुत्र सिंदर सिंह जूनियर इंजीनियर बरनाला तों। टोटल 7 जूनियर इंजीनियर हन। अतुल पुत्र अशोक कुमार बेनती करांगा सेहत ते परिवार भलाई मंत्री पंजाब के हुण ओ अगे आउणगे अते उहनां दे एडमिन सैकटरी मुख्यमंत्री जी दे हत्थों नवें चुणे मुलाजमां नूं अपॉइंटमेंट लैटर दिवाउणगे। सब तो पहले सतीश कुमार पुत्र इतवारी लाल कलर्क हन। दूसरे गुरलाज सिंह पुत्र लेट ओम प्रकाश कलर्क।
मनदीप वर्मा पुत्र रजिंदर कुमार सेवादार, टोटल 18 जो इंप्लॉई हैं भर्ती किए गए हैं। हुण मैं बड़े ही अदब ते सत्कार नाल मुख्यमंत्री जी नूं बेनती करांगा कि वह सामने जो ये साडे नौजवान बैठे हैं इन्हां विच कुछ दिव्यांग साडे कर्मचारी हैं उन्हां नूं सीटां ते जाके उन्हां दे अपॉइंटमेंट लैटर देंगे। पशु पालन विभाग दे सुखदेव सिंह उन्हां दी सीट ते जाके ही मुख्यमंत्री साहब उन्हां नूं ये नियुक्ति पत्र देंगे। सुखदेव सिंह पुत्र लेखराज ये वैटनरी इंस्पैक्टर हैं जिला रूपनगर तो। मैं इन्हां तो बाद बेनती करांगा मुख्यमंत्री साहब नूं कि वो एक्साइज इंस्पैक्टर गुरप्रीत कुमार उन्हां नूं अपॉइंटमेंट लैटर देंगे। इन्हां तो बाद साडे तीसरे कैंडीडेट अर्शप्रीत सिंह पुत्र दविंदर सिंह जो कि सैक्शन ऑफिसर भर्ती हुए हैं वित्त विभाग च, उन्हां नूं अपॉइंटमेंट लैटर दे रहे हम। मैं बेनती करांगा पशु पालन विभाग दे जिहड़े नवे अपॉइंटी हन ओ अते उस तो बाद एक्साइज इंस्पैक्टर जिहड़े नवे अपॉइंटी हन ओ स्टेज दे नेड़े आउण तां कि एक ग्रुप फोटो हो सके। सारे ही विभागों के उम्मीदवार आ जाएं। पशु पालन विभाग, एक्साइज एंड टैक्सेशन पहला दो डिपार्टमेंट, दो डिपार्टमेंट ताके ग्रुप फोटो। फाइनेंस डिपार्टमेंट, वाटर सप्लाई एंड सैनिटेशन ते सेहत ते परिवार भलाई विभाग दूसरे ग्रुप पे जा जाएंगे। बहुत बहुत थैंक्स कर दिया मैं भगवंत मान साहब दा, आम आदमी पार्टी दा, जिन्होंने अज क्योंकि सानू सारे साडे रिश्तेदार भी कहंदे सी वी बाहर जाओ इत्थे नहीं मिलता कुछ। मैं टॉप कीता सी एक्साइज इंस्पैक्टर दे विचों जनरल गर्ल्स दे विचों, पर मैनू मेरा याद नहीं मिलिया मैनू इत्थे पता नहीं क्यों। पर हुण मैनू सर ने मतलब दित्ता मौका, थैंक यू सो मच सर। सर ने क्या बोलो मैनू दस दे मान महसूस, मतलब आई हैव नो वर्ड्स टू से, बट आई वॉन्ट टू से कि मेरे ब्रदर नू इस गवर्नमेंट दे विच दो तीन जॉब्स मिलिया, दो मैनू मिलिया, तो सिर्फ किस करके होया मान साहब करके। थैंक यू सो मच मान साहब, थैंक यू सो मच। सेकेंड ग्रुप नेक्स्ट ग्रुप, काइंडली स्टेज दे नेड़े आ जाओ।